यार दिसंबर के इस लगन में कितनों का डोली सजा और न जाने कितनों का दिल टूटा, लेकिन मेरा दावा है इस वीडियो को देखने के बाद आपका दिल टूटे या ना टूटे, लेकिन आपका गांड जरूर जलेगा। वाह कितना मजा आ रहा है, लेकिन अब नहीं आएगा। भाई मतलब मेरे में क्या कमी है? मेरी छोड़ो, तुम्हारे में क्या कमी है? क्या हमारे पैर अच्छे नहीं है? क्या हम चश्मिश नहीं है? या फिर हम इसकी तरह स्मार्ट नहीं है? नहीं। देखो इस मामले पे मैं ज्यादा कुछ नहीं बोलूंगा, बस यही कहूंगा स्कूल की सबसे सुंदर लड़की और फर्स्ट बेंच पे बैठ के एटीट्यूड दिखाती है उस लड़की को भी ऐसा श्राप मत देना। मगर क्यों? वरना वो बेचारी जीते जी मर जाएगी।